हेलो दोस्तों, चलिए फिर से कुछ लंबे अरसे के बाद, काफ़ी लंबे समय हो गया, करीब 10-15 दिन हो गया, कोई वीडियो नहीं डाला, आप लोगों से मुलाकात नहीं हो पाई, तो सोच रहे हैं फिर शुरुआत करंट अफेयर से ही किया जाए और कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन हम लेकर के आए हैं आप लोगों के बीच में। तो चलिए इसको देखिए, खूब देखिए और याद कीजिए। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन करने का प्रयास किया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं साहब। देखिए साहब, अगर हम लोग देखें तो पहला क्वेश्चन दिया गया है कि हाल ही में किसे साहित्य अकादमी का, यानी कहाँ का, साहित्य अकादमी का अध्यक्ष किसे चुना गया। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा चंद्रशेखर कंबोर। क्या हो जाएगा आंसर आपका? चंद्रशेखर कंबोर। और ये कहाँ के हैं? तो ये कन्नड़ के साहित्यकार हैं। क्लियर हुआ साहब? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पर अगर हम लोग चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि अगला क्वेश्चन है कि 2000 देखिए 2020 क्रिकेट मैच में तीव्रतम शतक लगाने वाले भारतीय क्रिकेटर कौन है, ये आपको बताना है। यानी 2020 में तीव्रतम शतक लगाने वाले भारतीय क्रिकेटर का नाम क्या है। तो देखो, इससे पहले तो रोहित शर्मा थे जिन्होंने 35 गेंद में लगाया था, लेकिन अब कौन है? ऋषभ पंत। इन्होंने कितने गेंदों में? तो 32 गेंदों में इन्होंने शतक पारी लगाई है। क्लियर एकदम? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया साहब, तो अगले क्वेश्चन पर अगर हम लोग ध्यान दें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री, जो बॉलीवुड अभिनेत्री श्रीदेवी हैं, श्रीदेवी का इंतकाल यानी इनकी मृत्यु हो गई। बतौर मुख्य कलाकार उनकी पहली मूवी थी, तो इनकी पहली मूवी कौन सी थी? इनकी पहली मूवी थी 16वां सावन। यानी श्रीदेवी की पहली मूवी कौन सी थी? 16वां सावन। तो श्रीदेवी के बारे में थोड़ा हम लोग जान लें। इनके बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम था अम्मा एंगेर अयप्पन। ठीक, ये कहाँ की थी? साउथ इंडिया की। इनको भारत सरकार द्वारा कौन सा पुरस्कार दिया गया? पद्म श्री पुरस्कार दिया गया। अगर हम लोग रत्न की बात करें तो सबसे बड़ा रत्न कौन सा है? भारत रत्न है अपने यहाँ सबसे बड़ा। उसके बाद विभूषण, फिर भूषण और पद्म श्री। आप देखिए जरा, भारत कब से दिया जा रहा है? जनवरी 1954 से। और अगर देखें श्रीदेवी की अंतिम मूवी कौन सी थी, अंतिम पिक्चर कौन सी थी, तो श्रीदेवी की अंतिम फिल्म थी मॉम। और पहली फिल्म कौन सा पड़ा था? 16वां सावन। अगला क्वेश्चन है कि अक्षय कुमार को सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान का क्या बनाया गया है? ब्रांड एम्बेसडर बनाया। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्षय कुमार को क्या बनाया गया है? तो सड़क सुरक्षा, इसे एकदम याद रखिएगा कि अक्षय कुमार को सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। और अगली बात याद रखना है आप लोगों को कि राज्यपाल राम नाईक ने तनवीर हैदर उस्मानी को अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष बनाया है। तो इस समय उत्तर प्रदेश में अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बनाए गए? तनवीर हैदर उस्मानी। अगला बाटा के बारे में याद रखिएगा। बाटा ने अपने खेल पोशाक, इसका नाम क्या रखा है? पावर। उसका ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है? स्मृति मंधाना को बनाया है। और ये हैं क्या? महिला क्रिकेटर हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब अगर अगला क्वेश्चन देखें तो कह रहा है देश का पहला ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन किसे घोषित किया गया? तो गांधीनगर। किस में आता है ये? राजस्थान क्षेत्र में आता है। ठीक, इसमें कुल कितनी महिलाओं को नियुक्त किया गया है? तो इसमें कुल 40 महिलाओं को नियुक्त किया गया है। ये राजस्थान कौन सा मंडल है? नॉर्थ वेस्ट। क्लियर एकदम? आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस विश्वविद्यालय में वैदिक विज्ञान केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो कौन सा है? काशी हिंदू विश्वविद्यालय में किसकी स्थापना की जाएगी? वैदिक विज्ञान केंद्र की स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में एमटीपी यानी मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के लिए जन्म संग्रह कराया गया? तो अगर हम लोग देखें किस देश में एमटीपी के लिए जन्म संग्रह कराया गया, तो उसका आंसर हो जाएगा आयरलैंड में कराया गया। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2018 में किसे साहित्य अकादमी भाषा सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया? तो कौन है ये? डॉक्टर शेष आनंद मधुकर। कौन है? डॉक्टर शेष आनंद मधुकर। किस भाषा के लेखक हैं ये? मगही भाषा के लेखक हैं।
इसमें क्या दिया गया, 1 लाख रुपए का नगद पुरस्कार और स्मृति चिन्ह प्रदान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 कह रहा है कि किस राज्य सरकार द्वारा अस्मिता योजना प्रारंभ की गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। किसके द्वारा शुरू की गई, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। कब शुरू किया गया, 8 मार्च को प्रारंभ किया गया है। और अगर इसको हम लोग देखें तो 8 मार्च को क्या मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। और इसी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर क्या प्रारंभ किया महाराष्ट्र सरकार ने, अस्मिता योजना। इसमें किया गया है, तो इसमें बालिकाओं को और गांव की महिलाओं को सैनिटरी पैड उपलब्ध कराया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 है कि प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा मैसूर में पैलेस क्वीन हमसफर एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। ये ट्रेन कहाँ से जाएगी, तो मैसूर से कहाँ तक चलेगी, ये उदयपुर तक चलेगी। क्लियर एकदम। अब अगर हम लोग देखें तो एक महाराजा एक्सप्रेस चलती है जो राजा महाराजा वाली सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध कराती है। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। अटल भूजल योजना भारत सरकार द्वारा कब प्रारंभ की गई, अप्रैल 2018 से। और इसको अगर हम देखें तो इसमें क्या करना है, भूजल का संरक्षण करना है। इसमें वर्ल्ड बैंक और केंद्र सरकार कितने 50-50% का इसमें पैसा लगा रही है। उद्देश्य क्या है इसका, भूजल का संरक्षण करना। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किस राज्य सरकार द्वारा श्यामा प्रसाद मुखर्जी दुर्घटना सहायता योजना, यानी कौन सी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी दुर्घटना सहायता योजना प्रारंभ की गई, तो आपका आंसर हो जाएगा हरियाणा सरकार द्वारा। किस सरकार द्वारा प्रारंभ की गई, तो हरियाणा सरकार। इसमें क्या शुरू किया गया है, तो इसमें यह प्रारंभ किया गया है कि अगर स्थायी रूप से विकलांगता हो जाती है तो कितने रुपए, 1 लाख रुपए दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य में HIV पॉजिटिव बच्चों के लिए पोषाहार योजना व्यवस्था शुरू की गई, तो आपका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। कहाँ शुरू की गई, हिमाचल प्रदेश। और यहाँ 18 साल से कम उम्र के कुल कितने बच्चों में HIV मिला है, तो 5700 बच्चों में मिला है। अगला क्वेश्चन है 13 नंबर कि किस सरकार द्वारा अटल जन आहार योजना प्रारंभ की गई, तो अटल जन आहार योजना कहाँ शुरू की गई, तो दिल्ली में एक नगर निगम, कौन सा नगर निगम, तो दक्षिणी दिल्ली नगर निगम ने कौन सा, अटल जन आहार योजना प्रारंभ किया है। अगला क्वेश्चन, महेसरा सेतु यानी पुल ब्रिज किस किस को जोड़ता है, तो ये सोनौली और किसको, नेपाल को जोड़ेगा। किसने शुरू किया इसको, योगी आदित्यनाथ, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है छाया क्या है, तो छाया बेसिकली हरियाणा में प्रारंभ की गई गर्भ निरोधक गोली का नाम है। 1 फरवरी 2018 को उत्तर प्रदेश के किस स्थल से गो यात्रा प्रारंभ की गई, यानी गाय की यात्रा कहाँ से प्रारंभ की गई, तो अयोध्या से, और कहाँ तक, दिल्ली के बीच चली थी। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में बाल विवाह निषेध पर कितने जनपद में जागरूकता अभियान चलाया गया, यानी चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए 5 जनपद में चलाया गया। ये 5 जनपद कौन कौन से हैं, अंबेडकर नगर, लखनऊ, मिर्जापुर, महाराजगंज और भदोही। कब शुरू किया गया था, 24 जनवरी 2018 को। 24 जनवरी को क्या मनाया जाता है, तो 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय बालिका दिवस। किस दिन को, 24 जनवरी को। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन ISA का पहला सम्मेलन 11 मार्च 2018 को कहाँ आयोजित किया गया, तो कहाँ आयोजित किया गया, नई दिल्ली में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, राष्ट्रीय केला महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो राष्ट्रीय केला महोत्सव का आयोजन तिरुवनंतपुरम, केरल की राजधानी में। केला महोत्सव कहाँ, तिरुवनंतपुरम, केरल। अगला क्वेश्चन है, 11वां मंत्री स्तरीय सम्मेलन के बाद WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पर चिंतन बैठक कहाँ आयोजित की गई, तो चिंतन बैठक का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। देखो थोड़ा WTO के बारे में अगर हम लोग देखें तो WTO की पूर्ववर्ती संस्था कौन है, GATT, जनरल एग्रीमेंट ऑन ट्रेड एंड टैरिफ। उरुग्वे दौर की वार्ता के बाद 1 जनवरी
1995 से गैट ही किस नाम क्या कन्वर्ट हो गया, WTO। WTO में वर्तमान में कुल कितने देश हैं, 164 देश हैं। इसका मुख्यालय कहाँ है, स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, WTO का 11वां मंत्रिस्तरीय सम्मेलन कहाँ, अर्जेंटीना में। कहाँ मनाया गया, अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में। कब, 10 से 13 दिसंबर 2017 में संपन्न हुआ। क्वेश्चन नंबर 21 है कि किसानों की आय 2022 तक दोगुनी करने के लिए राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ, नई दिल्ली में आयोजित किया गया। अगला दिया गया है कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय कला मेला कहाँ आयोजित किया गया, तो नई दिल्ली में। कब, फरवरी 2018। तो आज इतने क्वेश्चन आप आपके साथ शेयर कर रहे हैं, बाकी और क्वेश्चन डालेंगे। अब करंट अफेयर का रोज मैटर आपको देंगे, खूब मन लगा करके खूब प्रिपरेशन कीजिए और फोकस सबसे ज़्यादा करंट पे कीजिए आप लोग, ठीक है। चलिए साहब, तो आज यहीं तक। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और खूब ज़्यादा इसको प्रमोट कीजिए। जय हिंद।